जय हिंद, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। आज का वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए जिन लोगों को खराटे आते हैं, रात को सोते टाइम खराटे आते हैं। क्योंकि सर्दी का मौसम आ चुका है, 50 से 60% लोगों की शिकायत रहती है कि उनको खराटे आते हैं। कुछ लोगों का है कि थकावट की वजह से खराटे आते हैं और कुछ गले की मांस बढ़ जाता है और नाक की हड्डी बढ़ जाती है, उसकी वजह से भी खराटे आते हैं। आज की एक्सरसाइज स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको खराटे आते हैं। इस एक्सरसाइज को 10 से 15 मिनट हर रोज कीजिए। 1 महीने के अंदर आपके खराटे खत्म हो जाएंगे। कोई मेडिसिन इस पे असर नहीं करती है इस एक्सरसाइज के अलावा। आजमा कर देखें। और जो लोग सीधा फ्लैट सोते हैं वो फ्लैट ना सो के करवट बदल के सोएं और 100% इस चीज का लाभ होगा। इस एक्सरसाइज को आप योगा में शामिल कीजिए और डेली 15 से 20 मिनट कीजिए। चलो शुरू करते हैं ये आज का वीडियो। इसमें करना ये है, आपको बॉडी को ऊपर खींचना है और सांस अंदर भरना है पेट में और चंद सेकंड होल्ड करो और बॉडी को धीरे धीरे डाउन लाओ और सांस को बाहर छोड़ो। सेम कुछ चंद सेकंड होल्ड कीजिए, फिर अप बॉडी को ऊपर खींचना है और सांस को अंदर भरना है। होल्ड डाउन। ये एक्सरसाइज बहुत ही कारगर है, आजमाया हुआ नुस्खा है और आप लोग भी आजमाएं, लाभ होगा। ये जिन लोगों का गले का मांस बढ़ जाता है उनके लिए और नाक की हड्डी बढ़ जाती है, उन लोगों के लिए ये रामबन नुस्खा। और मेरे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इसका फायदा उठाएं। सेम इसी प्रक्रिया को एक बार फिर। होल्ड डाउन। सांस को धीरे धीरे छोड़ना है और बॉडी ऑटोमेटिक डाउन में आ जाएगी। जिन लोगों को भी कराटे की शिकायत है, प्लीज इस एक्सरसाइज को अपनाएं। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।